अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज का वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने जा रहा है। आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि आपके लिए कौन सा वाला कीबोर्ड अच्छा रहेगा अगर आपको टाइपिंग स्पीड में इजाफा करना है। जेके एसएसबी जूनियर असिस्टेंट के जितने भी एस्पायरेंट्स हैं उनके लिए आज का वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने जा रहा है। मेरे पास दो किस्म के कीबोर्ड हैं। एक कीबोर्ड है जो थोड़ा महंगा है और दूसरा कीबोर्ड है जो बहुत सस्ता है। मैं दोनों की स्पेसिफिकेशंस बताऊंगा और मैं आपको बताऊंगा आपको कौन सा वाला कीबोर्ड लेना चाहिए जो आपको एग्ज़ाम में हेल्प करेगा और आपकी स्पीड को ओवरऑल एनहेंस करने में मदद करेगा। तो चलो मैं आपको पहले दिखाता हूँ दोनों कीबोर्ड्स। ये वाला जो है ये एचपी का कीबोर्ड है। ये मैंने आज से पहले 8 साल पहले लाया था। बहुत अच्छा कीबोर्ड है, बहुत ही पायदार कीबोर्ड है, बहुत ही ड्यूरेबल है। और दूसरा वाला है ये जो कंपनी है ये एंटर कंपनी का है। ये वाला भी अच्छा है मगर मैं आपको बताऊंगा कि इन दोनों में से आपको कौन सा वाला कीबोर्ड लेना चाहिए। ये है आपका एचपी और ये है आपका एंटर। एचपी में पहली बात जो मुझे अच्छी लगी कि ये टाइपिंग में बहुत अच्छा लगता है और इसका जो फीडबैक है वो टेक्टाइल है, आप सुन सकती हैं इसकी आवाज़ और एट द सेम टाइम इसकी आवाज़ भी मैं सुनाता हूँ। तो ये बहुत हार्ड है, टेक्टाइल है और इसका ओवरऑल जो फीडबैक मिलता है बहुत अच्छा मिलता है। ये बहुत सॉफ्ट है और इसकी आवाज़ जब हम कीज़ दबाते हैं हमें पता भी नहीं चलता कि ये हम यूज़ भी कर रहे हैं या नहीं। तो जो हमारे वहाँ पे होता है जब हम टाइपिंग टेस्ट देने जाते हैं, मैक्सिमम मेजॉरिटी नंबर ऑफ़ टाइम्स जो होता है वो ऐसा वाला टेक्टाइल फीडबैक वाला कीबोर्ड होता है, ऐसा वाला नहीं होता। अब आपको मैंने ये दोनों कीबोर्ड सामने रखकर मैंने आपको ये क्यों बताया कि आपको कौन सा वाला कीबोर्ड लेना चाहिए। बिकॉज़ ये जो है ये हाई क्वालिटी कीबोर्ड है, बहुत ड्यूरेबल है, टेक्टाइल फीडबैक है और कीज़ जब हम दबाते हैं हमें पता चलता है हम टाइप कर रहे हैं और इसमें टाइपिंग स्पीड भी अच्छी निकलती है और ओवरऑल जो आपका एक्सपीरियंस रहता है वो बहुत अच्छा रहता है। ये आपको 1000 रुपीज़ का मिल जाएगा और ये वाला जो मैंने लाया है ये आपको 400 का आपको मिल जाएगा। इनमें से जो मैं आपको सजेस्ट करूँगा वो मैं आपको ये पहला वाला एचपी वाला करूँगा और अभी आपको मैं इसकी एक टाइपिंग स्पीड का टेस्ट दोनों का मैं दिखाऊँगा और आप खुद फिर जज करना कि कौन सा वाला आपके लिए अच्छा रहेगा। और साथ ही साथ में दूसरी बात कि मैंने कल आपको एक सॉफ्टवेयर के बारे में बताया था। लेट मी शो यू। ये वाला जो सॉफ्टवेयर है टाइपिंग मास्टर प्रो सीरीज़ वाला सॉफ्टवेयर, ये वाला। और ये जो सॉफ्टवेयर है ये लाइफ टाइम वैलिडिटी के साथ आता है, ये फ्री वाला सॉफ्टवेयर है और इसमें आपको जो पैराग्राफ भी मिलते हैं वो भी नए मिलते हैं। मैं आपको दिखाता हूँ, देखिए आप पैराग्राफ कैसे हैं इसमें। बहुत सारे लोगों का सवाल है कि हमें कौन से वाले पैराग्राफ करने चाहिए। इसमें जो है वो बहुत टिपिकल पैराग्राफ्स हैं और साथ ही साथ में आपको कोई बंदिश नहीं। ये वाला टाइपिंग सॉफ्टवेयर डाउनलोड कर सकते हैं, इसका नाम है टाइपिंग मास्टर प्रो वर्जन 6। तो मैंने इसका एक डिटेल्ड वीडियो बनाया है कि आपको इसको डाउनलोड कैसे करना है। वो वीडियो हमारे प्लेलिस्ट में मौजूद है। रिसेंट जो मैंने वीडियो कल ही अपलोड किया है आप उसको देख सकते हैं। और अगर किसी स्टूडेंट को अभी भी नज़र नहीं आ रहा है मेरे चैनल पे तो वो इस वीडियो के एंड पे देख सकता है। मैं इस वीडियो के एंड पे जो एंड स्क्रीन्स होती है वहाँ पर मैं उस वीडियो का लिंक या उस वीडियो को मैं लगा दूँगा, आप खुद देख सकते हैं। अब हम अपनी डिस्कशन को आगे बढ़ाते हैं। ये तो हो गया टाइपिंग मास्टर का और ये वाला हो गया कि आपको कौन सा टाइपिंग कीबोर्ड लेना चाहिए। तो मैं आपको सजेस्ट करता हूँ ये वाला एचपी वाला। अब हम टाइपिंग मास्टर की तरफ आते हैं। देखिए यहाँ पे सभी जो यहाँ पे जितने भी पैराग्राफ्स हैं ना ये सभी नए हैं। ये एसॉप वाला वैसे फोटोग्राफी वाला वैसे वाले नहीं है और इसमें सारा जो ये अनलॉक होके आ रहा है। अब टाइपिंग मास्टर में अगर आपको कोई भी पैराग्राफ एडिट करना होगा तो वो भी मैं आपको सिखाता हूँ। यहाँ पे हम ऐड पैराग्राफ से कर सकते हैं मगर उसके लिए आपको करना क्या है, आप अपने कंप्यूटर में और लैपटॉप में ऑन करिए नोटपैड। आप टाइप करें नोटपैड, ये है नोटपैड हमारा। अब इस नोटपैड में आप कुछ भी पैराग्राफ लिखिए।
आप देख सकते हैं मैं अभी जिस कीबोर्ड से लिख रहा हूँ वो यही वाला कीबोर्ड है और उसका हैप्टिक फीडबैक भी आपको मैं दिखाता हूँ। बहुत अच्छा है, बहुत अच्छा एक्सपीरियंस है ओवरऑल। एचपी का जो कीबोर्ड है उसका एक्सपीरियंस मुझे खुद भी बहुत अच्छा लगा। जैसे मैंने अब ये थोड़ा सा पैराग्राफ लिखा है यहाँ पे, आप देख सकते हैं, ये मैं आपको दिखाता चलता हूँ। ठीक है, अब इसको लिखने के बाद मैं क्या करूँगा, इसको मैं सेव कर लूँगा। यहाँ पे मैं सेव करता हूँ। इसका नाम मैं कोई भी नाम लिख सकता हूँ जिससे मुझे ये याद रहेगा। ताहिर लिख लेता हूँ, न्यू। ठीक है, अब हम इसको क्लोज कर लेंगे। अब हम मेन वर्क करते हैं, हम अपना टाइपिंग मास्टर जो है उसको ओपन करते हैं। टाइपिंग मास्टर को ओपन करने के बाद ऐड में जाएंगे, ऊपर जो आपको ऑप्शन ये नज़र आ रहा है ऐड में, उसके बाद यहाँ पे हम ढूंढेंगे ताहिर। डॉक्यूमेंट्स पे देखेंगे, देखो यहाँ पे ताहिर है और यहाँ पे ओपन कर लेंगे और आप देख सकते हैं ताहिर ऐड हो चुका है। अब देखते हैं, देखिए यही वाला पैराग्राफ अभी मैंने नोटपैड पे बनाया था और मैंने अभी अपने टाइपिंग मास्टर में भी इसको ऐड कर लिया है। तो ये तो था कि हमें टाइपिंग मास्टर में कैसे नए पैराग्राफ को ऐड करना है। ये सब कुछ पॉसिबल है टाइपिंग मास्टर प्रो 6 वर्जन में। तो अगर किसी को वो डाउनलोड करना हो तो उसका जो वीडियो है वो मेरे प्लेलिस्ट में मौजूद है। मेरे रीसेंट वीडियोस में भी आप देख सकते हैं, वो मौजूद है कैसे डाउनलोड करना है। जिस किसी को भी टाइपिंग मास्टर डाउनलोड करना है वो मेरा रीसेंट वीडियो चेकआउट करें। और इन दो कीबोर्ड्स में से जो मुझे कीबोर्ड अच्छा लगा वो मुझे एचपी वाला कीबोर्ड अच्छा लगा। इसका टेक्टाइल फीडबैक बहुत अच्छा है, इसकी कीज़ बहुत अच्छी है, ओवरऑल एक्सपीरियंस अच्छा है और इसमें लेटेंसी भी बहुत कम है। यहाँ पे ये जो है ये बहुत सॉफ्ट है, ये इसका जब हम कीज़ को दबाते हैं टेक्टाइल फीडबैक नहीं आता और साथ ही साथ में इसमें स्पीड भी अच्छी नहीं निकलती और इस पे स्पीड बहुत अच्छी निकलती है। मैंने आपको अभी एक टेस्ट जो किया था, जो मैंने अभी पैराग्राफ ऐड किया था वो मैंने इससे पैराग्राफ ऐड किया था। उस वक्त आपको खुद भी सुनाई दिया होगा, एक तो कीज़ की आवाज़ भी सुनाई दी होगी और साथ ही साथ में मैं कितना फास्ट लिख रहा था। और किसी को भी कुछ भी सजेशन चाहिए रिगार्डिंग टाइपिंग, मुझसे वो कमेंट सेक्शन में बात कर सकता है, मुझसे वो पूछ सकता है। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये वीडियो बहुत लोगों तक पहुंचे। पिछले वीडियो को भी आपका प्यार उतना नहीं मिला जितना मैं डिज़र्व करता था, क्योंकि मैंने बहुत मेहनत से वो वीडियो बनाया था। उसमें मैंने आपको टाइपिंग मास्टर प्रो 6 वर्जन को डाउनलोड करना सिखाया था, उसमें कैसे हमें वो की देनी है और लाइफ टाइम के लिए कैसे हमें उसकी जो सब्सक्रिप्शन है वो फ्री में लेनी है। तो ये तो था छोटा सा वीडियो रिगार्डिंग कीबोर्ड के रिगार्डिंग कि हमें कौन सा कीबोर्ड लेना चाहिए। तो हमने ये वाला कीबोर्ड सेलेक्ट किया है, एचपी वाला। टेक्टाइल फीडबैक है, ओवरऑल एक्सपीरियंस भी बहुत अच्छा है, 8 साल से चल रहा है। और ये जो मैंने नया वाला लिया ये आपको एंटर कंपनी का है और ये तो एचपी कंपनी का। ये जो एचपी कंपनी वाला है ये आपको 1000 रुपीज़ का मिल जाएगा और ये जो एंटर कंपनी वाला है ये 300-400 रुपये का मिलेगा। किसी ने सच कहा है, सस्ता रोए बार बार और महंगा रोए एक बार। तो इसी के साथ मैं इजाज़त चाहता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू।